मैं आपको लेकर आई हूँ इन द बिगेस्ट हेल्थ एग्जीबिशन ऑफ पाकिस्तान और इसको कहते हैं जी हेल्थ एशिया। यहाँ पे करंटली बहुत सारी चीजें जो है वो डायग्नोस की जा रही है फ्री ऑफ कॉस्ट, विच इज बोन मिनरल डेंसिटी। डिजिटल मीटर ये लगाया कफ और ये आपकी रीडिंग आपके सामने, कितनी एक्यूरेट होती है वो रीडिंग? जो स्फेगोनोमीटर जो मैनुअल वाला था प्रीवियस, उसकी एक्यूरेसी जो है वो 100% होती है। पहली दफा पाकिस्तान ने अपनी खुद की वेंटिलेटर मशीन बनाई है। 2025 में हमने वेंटिलेटर की ड्रैब से अप्रूवल ली है एंड जस्ट इन फ्यू मंथ्स लीडिंग इंटरनेशनल कंपनी से कम्पीट कर रहे हैं। फ्यूजी फिल्म जो है वो लो डोज के साथ एक्सेसिबिलिटी के लिए भी काम कर रहा है। जहाँ पे आपको बाकी मेडिकल फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, वहाँ की सिचुएशन में आई थिंक दिस इज एन अमेजिंग गैजेट, राइट? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेलो कराची और मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर आफिया। आज मैं आपको लेकर आई हूँ इन द बिगेस्ट हेल्थ एग्जीबिशन ऑफ पाकिस्तान और ये है इसका 22nd एडिशन और इसको कहते हैं जी हेल्थ एशिया। ये कैलेंडर इवेंट है और हर साल इस एग्जीबिशन का इनेकाद किया जाता है। इस एग्जीबिशन का मकसद है कि हेल्थ सेक्टर में जो नई टेक्नोलॉजीज और इनोवेशन है उनको एक्सप्लोर किया जाए और उनको किस कैपेसिटी में हम अपने सिस्टम में इंटीग्रेट कर सकते हैं लिविंग इन पाकिस्तान। तो हेल्थ एशिया में पाकिस्तानियों के लिए क्या फवाइद है, आइए आप और मैं चल के एक्सप्लोर करते हैं। Alright everybody, we are at the stall of Minitech Instruments। यहाँ मुझे कुछ मशीन्स नजर आई जिनका कुछ फंक्शन है, कुछ डिफरेंट फंक्शन है बट रैपिड फंक्शन है। अब ये वो टेस्ट है जो हम रेगुलरली करवाते हैं अपने चेकअप के लिए, पर ऑब्वियसली फिर हमें रिजल्ट्स का 1 दिन 2 दिन कभी कभी 3 दिन भी वेट करना पड़ता है। बट इन मशीन्स की खास बात ये है कि इनके रिजल्ट्स बहुत रैपिड है। अब ये मशीन्स क्या है, ये कैसे परफॉर्म करती हैं, क्या फंक्शन है, ये हम जानते हैं याकूब साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये 2 मशीन्स हमको इस वक्त नजर आई। ये जो पहली मशीन है इसके बारे में बताइए कि व्हाट इज दिस मशीन? ये मशीन है ब्लड गैस, जो बॉडी का जो ब्लड गैस एनालाइजर है ये, ठीक है, ब्लड गैस को ये टेस्ट करता है और नॉर्मली जो ये यूज होती है आईसीयू डिपार्टमेंट, आईसीयूज में यूज होती है। इंटेंसिव केयर यूनिट के लिए ये ज्यादा जो प्रेफरेबल होती है, ठीक है। एक होता है कंप्लीट ब्लड काउंट और एक होता है कंप्लीट ब्लड पिक्चर। कंप्लीट ब्लड गैसेस, कंप्लीट ब्लड गैसेस, बॉडी के जो ब्लड गैसेस होते हैं वो आपको ये कंप्लीट बताता है, ठीक है ना? ओके। जी हाँ। मतलब क्या बताते हैं? ऑक्सीजन कितनी है, नाइट्रोजन कितनी है, कार्बन डाइऑक्साइड कितना, हाँ जी, पीएच कितना है, पीसीओ2 कितना है, पीओ2 कितना है, ठीक है ना? फिर उसके बाद बाइकार्ब कितना है, बाई कैलकुलेटेड वैल्यूज है इसकी सारी। तो बॉडी के जितने भी जो आपके गैसेस है ना वो इसका इलेक्ट्रोलाइट्स, बॉडी का इलेक्ट्रोलाइट्स कितनी, क्या क्या इलेक्ट्रोलाइट है, सोडियम कितना है, पोटेशियम है, क्लोराइड है, ठीक है। इसमें मतलब क्या इनपुट करते हैं? ब्लड के ड्रॉपलेट्स डालते इसमें हैं होता क्या? है, इसमें ये होता है कि सिरिंज ब्लड, होल ब्लड लिया जाता है, होल ब्लड से आपने सिरिंज से इसको जो है इसमें इसको इंसर्ट करना है, इसको एस्पायरेट करना है। एस्पायरेट करने के बाद ऑटोमेटिकली ये सैंपल 1 मिनट के अंदर आपको रिजल्ट परफॉर्म करेगा। ये तो बड़ी कमाल की मशीन है सर, जबरदस्त। ये जो मेरे पीछे ये मुझे थोड़ा सा और कोई एडवांस फंक्शन लग रहा है, ये क्या मशीन है? ये मशीन जो है ये भी चाइना मेड है, वो 14 ब्रांड है, ठीक है। इसमें ये तो आजकल आपको पता है कि हर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ जो है वो शुगर के पेशेंट बढ़ते चले जा रहे हैं। तो वो डायबिटीज़ के लिए जो होता ही कि 3 मंथ्स का जो एवरेज इसकी जो HbA1c वो इसको रीड करता है। अगर हम बात करें, देखिए जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो जिस चीज़ में सबसे ज़्यादा डिले होता है वो यही होता है कि डॉक्टर जो आपको डायग्नोस्टिक्स के लिए लैब्स लिख के देते हैं ना, तो आप फिर पेशेंट बाहर जाता है, अपनी लैब्स कराता है, फिर रिजल्ट का वेट करता है। तो इन मशीनों ने तो वो चीजें आसान कर दी सर, वही के वही हुआ और खत्म और पेशेंट का सब पता चल गया। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। राइट
राइट एवरीबॉडी, मैं इस वक्त हेल्थ एशिया में वन हेल्थ के स्टॉल पे मौजूद हूँ, जो कि एक्चुअली वन स्टेप सोल्यूशन है। यहाँ पे लैब भी है, फार्मेसी भी है, क्लिनिक्स भी है, और यहाँ पे करंटली बहुत सारी चीज़ें जो है वो डायग्नोस की जा रही है फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसमें आपका पूरा BMI भी वो लोग निकाल रहे हैं। और करंटली मैं जिस टेस्ट के लिए मौजूद हूँ, ये टेस्ट नॉर्मली 4,000 रुपये का होता है, लेकिन यहाँ पे पब्लिक अवेयरनेस के लिए दे आर डूइंग इट फ्री ऑफ कॉस्ट, विच इज़ बोन मिनरल डेंसिटी। अभी बोन मिनरल डेंसिटी क्यों करनी चाहिए, किसके लिए करनी चाहिए, क्यों इम्पॉर्टेंट है, ये सब बातें हम करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम ये टेस्ट आपको करके बताएंगे। कुछ नहीं है, कोई सिरिंज नहीं लग रही, कोई ब्लड नहीं निकल रहा, एक छोटा सा क्यूट सा टेस्ट है, और उससे आपकी एक बहुत इम्पॉर्टेंट हेल्थ पैरामीटर का पता चलेगा। सर कैसे करना है मुझे? इसमें जस्ट फूड रखेंगे, ठीक है। ये अल्ट्रासोनिक वेव्स बेस्ड टेक्नोलॉजी है बेसिकली, ठीक है। स्क्रीनिंग टेक्नोलॉजी है, कोई ब्लड सैम्पलिंग नहीं नीड होती है इसमें, ठीक। Ow, it is squeezing मेरा ankle। पता नहीं क्या रिजल्ट आएगा। अच्छा देखें, आपका ऑस्टियोपेनिया है 73 रिजल्ट आया आपका ना। 73 रिजल्ट आया है मेरा। अंडर 40 100 प्लस होना चाहिए लाजमी। आफ्टर 40 आपके पास गुंजाइश है 86 तक भी आता है, वो तो नॉर्मल एज्यूम किया जाता है, ठीक है? इसका मतलब कि और देखें, खवातीन को ना इसके सिम्टम प्रॉपर फील हो रहे होते हैं। अच्छा, पैरों में दर्द, कमजोरी महसूस होना, बिल्कुल होते हैं सर, ये सब होता है। जब ये 60 में माइनस में जाएगा ना, तो यहाँ तक दर्द आ जाता है, छोटी हड्डियों में भी दर्द शुरू हो जाता है। मेरा 73.1 जो है वो पक्का रिजल्ट है, विच इज ऑस्टियोपेनिया। पीनिया का मतलब है कम, मेरी डेंसिटी कम है। बट ये कम क्या है, इसका क्या मतलब है? सर ये आप मेरा रिजल्ट देख के ज़रा बताइए, ये क्या हो क्या गया है मेरे साथ? देखें, आपको सबसे पहले ऑस्टियोपेनिया जो है डायग्नोज हुआ है। ये कोई ऐसी बीमारी नहीं है, कोई इसके सिम्टम्स हैं। आपको लॉन्ग टर्म में ये ऑस्टियोपोरोसिस की तरफ जा सकते हैं, और ऑस्टियोपोरोसिस जो है वो एक सीवियर डिजीज़ कॉज कर सकती है। आपकी बोन्स की डेंसिटी ख़राब हो जाएगी, और वक्त के साथ साथ आपकी बोन्स डाइल्यूट होना शुरू हो जाएंगी। तो इसके लिए आपके पास जो है सप्लीमेंट्स और आपकी डाइट, इसको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना होगा। आपके पास पाकिस्तान का मोस्ट ट्रस्टेड सप्लीमेंट ब्रांड है हर्बियोटिक्स, वो भी अवेलेबल है। आपकी डाइट के अंदर विटामिन D3, कैल्शियम, K2, इन तमाम चीज़ों का होना लाजमी है। या आप अगर इन तमाम चीज़ों को अलग नहीं ले सकती, तो आपने कोई ना कोई मल्टीविटामिन को स्टार्ट कर देना है। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो बोन्स हेल्थ है वो ओवरऑल अच्छी हो जाएगी, प्लस आपकी जो मसल्स हेल्थ है और नर्वस हेल्थ है की तमाम चीज़ें बेहतर हो जाएगी। देखिए, हमारे यहाँ फीमेल के साथ ना बड़ा इशू है इस तरह का। फीमेल को नहीं बता दे सर, जैसे आज मेरे ऊपर एक रेवोल्यूशन हुई है कि यस ये मेरा कम है। इस तरह बहुत सारी फीमेल को नहीं पता होता, और मतलब दे लिव अ वेरी नॉर्मल लाइफ, ठीक है। तो फीमेल के लिए इस रिजल्ट का जानना कितना इम्पोर्टेंट है? बिल्कुल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने यहाँ पे ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो टेस्ट है 4000 का, जिस तरह आपको पता है कि नॉर्मली आप अगर बाहर से करवाएं, किसी भी लैब से करवाएं तो ये होगा, लेकिन हमने यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट करवाने का मकसद ही यही है ताकि हम लोगों को अवेयर कर सकें। क्या मेल में भी ये प्रॉब्लम्स हो सकते हैं? बिल्कुल, मेल्स में भी होता है। ये मेल्स के अंदर जो होता है, ये 40 प्लस एज अगर उनकी होती है तो फिर ये स्टार्ट हो जाता है। परफेक्ट सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। Alright everybody, we are at the stall of Future Films। यहाँ पे बेसिकली डायग्नोस्टिक इमेजिंग के बहुत सारे इक्विपमेंट्स मौजूद हैं। सबसे पहले जब एक पेशेंट किसी भी डॉक्टर के पास जाता है, तो उसके डायग्नोसिस के लिए जहाँ पे लैब टेस्ट कराए जाते हैं, वहाँ कभी कभी डायग्नोस्टिक इमेजिंग यानी एक्सरेज, MRIs, मेमोग्राम, अल्ट्रासाउंड, इन सब चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ती है ऑन एंड ऑफ। ऑब्वियसली आप ये सब समझते होंगे। तो अभी हम जहाँ मौजूद हैं, यहाँ पे डायग्नोस्टिक इमेजिंग के बहुत सारे इक्विपमेंट मौजूद हैं। क्या क्या इक्विपमेंट्स मौजूद हैं जिनका स्टॉल है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? हसनैन हसन अली। Currently we are standing beside this machine, जिसमें आप एक हाथ का जो है इमेजिंग एक वो देख रहे हैं। What is this machine? ये क्या हो रहा है? Basically this is a C-arm which is used in surgeries in operation theaters. This is basically a portable fluoroscopy machine जो सर्जरी के दौरान सर्जन्स जो है वो मोस्टली हड्डियों की सर्जरी हो या ऑर्गन्स की यूरोलॉजी के लिए ड्यूरिंग सर्जरी इंटरनल ऑर्गन्स की प्रॉपर इमेजिंग के वो सही जगह पे पेनिट्रेट कर रहे हैं, सही जगह को अप्रोच कर रहे हैं, वो देखने के लिए इस्तेमाल होती है। और ये एक्सरे बेस्ड इक्विपमेंट होता है। फ्यूजी फिल्म जो है वो लो डोज के साथ हाई इमेज क्वालिटी के लिए काम कर रहा है, तो उसके साथ साथ
वो एक्सेसिबिलिटी के लिए भी काम कर रहा है कि वहाँ पे आप इक्विपमेंट ले जा सके जहाँ पे खुद हेल्थ केयर फैसिलिटी या फर्स्ट एड फैसिलिटी ना पहुँच सके। तो उसके लिए हमारे पास एक पोर्टेबल एक्सरे सिस्टम है जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। Alright sir, now we are with the machine जिसकी आप बात कर रहे थे। ये पोर्टेबल एक्सरे मशीन Yes. है, क्योंकि बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज, मतलब बहुत सिचुएशंस ऐसी हो जाती हैं, खुदा ना खासा फ्लड का सिचुएशन, अर्थक्वेक का सिचुएशन, हिल स्टेशन जहाँ पे आपको बाकी मेडिकल फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, वहाँ की सिचुएशन में आई थिंक दिस इज एन अमेजिंग गैजेट, राइट? टोटली 7 kgs का इक्विपमेंट जो वो हैंड कैरी करके किसी बैग में अपने साथ कहीं भी किसी भी जगह पे लेके जा सकते हैं। फुल्ली बैटरी ऑपरेटेड है और एक फुल चार्ज के अंदर 100+ एक्सपोजर्स कर सकता है। ओके, दिस इज़ बेसिकली अ वेरी वायरलेस सिस्टम कि जब हम रेडिएशन डिलीवर करते हैं इस पे वो फॉल करती है, जो भी ऑब्जेक्ट इसके ऊपर होता है वायरलेसली वो contrast इस rose सिस्टम रहता है। पे Okay. ट्रांसमिट हो जाता है। तो जैसा कि आपने देखा है आपके हाथ का एक्सरे हमने अभी लिया है और विद इन 5 to 6 सेकेंड्स आपके सामने एक प्रॉपर रीडेबल इमेज मौजूद है, ठीक है? एंड बहुत अच्छी रेजोल्यूशन के साथ मौजूद है, यू नो। And this is one of the finest resolution and this is WHO and IAEA accredited system. दिस इज एन अमेजिंग गैजेट आई थिंक। और सब लोगों के पास, स्पेशली वो लोग जो कैंप्स लगाते हैं, बिल्कुल। जिस तरह लोग कैंपिंग पे जाते हैं, मेडिकल हेल्थ कैंप्स लगाते हैं, तो दे शुड डेफिनेटली हैव दिस, Yeah, है ना? So, definitely. बहुत शुक्रिया आपका। Thank you. थैंक यू सो मच Thank फॉर you. दिस लवली इंफॉर्मेशन। Thank you. Alright everybody, हम अब मौजूद हैं ऑल्सन टेक्नोलॉजी के स्टॉल पे एंड आई एम प्राउडली प्रेजेंटिंग टू यू अ वेंटिलेटर मशीन व्हिच इज कंप्लीटली मेड इन पाकिस्तान। पहली दफा पाकिस्तान ने अपनी खुद की वेंटिलेटर मशीन बनाई है। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। यस मैम। परफेक्ट। प्लीज, क्या नाम है आपका? मेरा नाम सैयद नूर अहमद है Right. और मैं ये वेंटिलेटर असेंबली की प्रोडक्शन लीड देखता हूँ। ओके, और ऑल्सन टेक्नोलॉजी में मुझे पिछले 2 साल से मैं यहाँ पर हूँ और हम लोग इस मेडिकल इंडस्ट्री के अंदर अभी 4 इयर्स हमें हुए हैं। रिसेंटली 2025 में हमने वेंटिलेटर की ड्रैब से अप्रूवल ली है एंड जस्ट इन फ्यू मंथ्स वी आर इन द मार्केट और हम लीडिंग इंटरनेशनल कंपनी से कम्पीट कर रहे हैं इन वेंटिलेटर। रियली? यस एक मैम। चीज मुझे बताइए, I am actually really proud of the fact that made in Pakistan है, but how is it different from the imported machines? मैम सबसे जो मेन बात हमारी मेड इन पाकिस्तान मशीन की सबसे अच्छाई है दैट इज़ इट्स 1/3 ऑफ द प्राइस फ्रॉम द इम्पोर्टेड मशीन्स। एक तो हमारी प्राइस कट डाउन हो जाती है, सेकंड थिंग इज़ दैट वी कैन प्रोवाइड द आफ्टर सेल सर्विसेज वेरी स्मूथली, क्योंकि सब चीज़ें इन हाउस बन रही हैं, हमारा अपना प्लांट है यहाँ पे, सो एवरीथिंग कैन बी रिप्लेस्ड विद इन द गिवन टाइम। आपका डाउन टाइम ऑफ द मशीन कम हो जाता है, स्मूथ सर्विसेज होती हैं, सॉफ्टवेयर्स, इंस्टॉलेशंस, अपडेट्स, एवरीथिंग इज़ इन हाउस। तो कहीं भी आपको हमारी समझो फंक्शनैलिटी में, हमारी सर्विसेज में कोई लैकिंग नजर नहीं आएगी जस्ट बिकॉज इट्स इनसाइड पाकिस्तान। एक पेशेंट को क्या ये कम कॉस्ट, बिकॉज एक वेंटिलेटर एक दिन का डिपेंड करता है आप कौन से हॉस्पिटल में, वेरीज फ्रॉम 17,000 to 50,000 रुपीज अ डे। यस ठीक है, अब अगर हम मेड इन पाकिस्तान मशीन वो हॉस्पिटल, वो इंस्टीट्यूट इस्तेमाल कर रहा है, तो कॉस्ट कटिंग वहाँ पे भी होगी, पेशेंट के लिए भी। देखिए ये जो सारे इदारे हैं, जो भी हमें ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये प्रॉफिट एंड लॉस पे वर्क करती है। एक चीज़ जो उन्हें ज़्यादा कॉस्ट की है, सो डेफिनेटली दे विल रिकवर इट फ्रॉम देयर कस्टमर्स और देयर पेशेंट्स। Exactly, एक बिल्कुल। चीज़ जो उन्हें कम कॉस्ट की है, तो दैट विल मूव फॉरवर्ड एंड कैरी फॉरवर्ड टू द पेशेंट, तो फिर उसके चार्जेस, उसकी सर्विसेज भी कम कॉस्ट ही बियर करेगा पेशेंट ना। और एक पहले जिस प्राइस में वो 1 वेंटिलेटर खरीदते थे, अब उसी प्राइस में आपके पास 3 वेंटिलेटर आएंगे। वेंटिलेटर्स आ जाएंगे, सही। तो इसका मतलब है कि ये बेनिफिशियल होगा फॉर द हॉस्पिटल, इंस्टीट्यूट itself and for the patient too। और पाकिस्तान का नाम तो आप ऑब्वियसली से रोशन होगा ही होगा। बहुत जल्दी हम ये देखेंगे कि ये मशीन जो है पाकिस्तान जो है वो बाहर और ममालिक में भी एक्सपोर्ट कर रहा है। इंशाल्लाह मैम, दैट इज द गोल, इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच एंड बेस्ट ऑफ लक। राइट जी, इस वक्त मैं एक इंतहाई इंटरेस्टिंग स्टॉल पे मौजूद हूँ। एक ट्रेनिंग है, बेसिक ट्रेनिंग है जो कि दी जाती है, स्काउट्स को भी दी जाती है, फर्स्ट एड में भी दी जाती है, बाकायदा इसके कोर्सेज होते हैं जिसको कहा जाता है CPR। अब
मैं जहाँ मौजूद हूँ यहाँ पे कुछ ऐसी मशीनरीज हैं जिसमें अब ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट के बगैर आप CPR दे सकते हैं। बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस जहाँ पे ट्रेंड लोग मौजूद नहीं होते या एम्बुलेंसेस होती हैं, मूविंग व्हीकल होती हैं, उसमें आप जो है वो एकदम से CPR देने के लिए प्रॉपर CPR नहीं दे पाते। तो उन सिचुएशंस में इस तरह की मशीन्स जो है वो काम आती हैं। ये कहाँ की है, क्या फंक्शन है इस मशीन का, क्या एडवांटेज है इस मशीन का, ये हम इनसे ही पूछते हैं। हेलो, हाउ आर यू? Hello, हाय, Hi. व्हाट्स योर नेम? my name's Edison, Alright, Edison, you are from? China. You are from China. So these machines are basically the Chinese machines. Okay, you were telling me about this machine. Can you please explain it to our viewers as well? Actually, it's intelligent CPR. We are a Chinese manufacturer, and it's great honor to be here and introduce our products. Actually, these CPRs used life-saving, usually used in hospital, just like ICU department, emergency department, and provide the standard compression, just like. Oh. Okay, it's providing the CPR itself. How much is the force? Force. The force? Actually, it's have a pressure sensor inside. It's very intelligent and provide the standard compression and follows the American neonate resuscitation guidelines. Okay, it will not break my rib cage, right? Actually, no, it's safe. It's safe. Alright, तो बेसिकली ये CPR मशीन के लिए बता रहे हैं कि ये एक इंटेलिजेंट मशीन है और ये ऑब्वियसली आपके बॉडी कॉम्पोजिशन के अकॉर्डिंग काम करती है। कोई इंसान जो स्किनी है, ऑब्वियसली उसके ऊपर इतना फैट कॉम्पोनेंट या मसल उसके वहाँ पे हैवी नहीं है, तो ये उसके अकॉर्डिंग फोर्स प्रोवाइड करेगी। कोई इंसान हैवी है, मसल्स वहाँ ज़्यादा है या फैट डिपोजिशन वहाँ पे ज़्यादा है, तो द मशीन सेंस ऑल दैट इटसेल्फ। तो बहुत ही इंटेलिजेंट मशीन है। अब हम जी दूसरी मशीन की तरफ चलते हैं। You were telling me about this small portable one as well. Actually, Yeah. it's also a CPR, usually used in ambulance car, but it's portable and lightweight, no more than 4 kilogram, and use this stream. Use this stream. Fix the meninge or Okay, you fix in the fix it chest. around. All Yes, yes, right. just It's a like- belt जो fix around your chest और यहाँ पे आप मशीन रखते हैं। ठीक है। Okay. This is amazing. So are you up to, selling it to Pakistan and are you distributing it worldwide? Actually, this is our first time go there. Aha, this is your first time. How's the Yes. response to the people? Actually, this feedback is good. The feedback is good? Yes. Right, obviously the machine is said that the feedback is supposed to be good. Thank you so much for your valuable time. Thank you. Alright everybody, अब हम एक ऐसे स्टॉल पे मौजूद हैं जहाँ पे आपको वो तमाम चीज़ें नजर आएंगी जो कि आपके घर में कहीं ना कहीं ज़रूर इस्तेमाल होती होंगी या रखी हुई होंगी या किसी घर में किसी पेशेंट के पास होंगी। मतलब ये वो चीज़ें होती हैं जो कि होती ही होती हैं हमारे पास। माना इनको कि हमारे पास CEO इमरान साहब मौजूद हैं और मेडिसाइन इन्हीं का ब्रांड है, तो इनसे थोड़ी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो मुझे बताइए मेडिसाइन का ब्रांड कब से शुरू हुआ? मेडिसिन ब्रांड एस्टेब्लिश हुआ था 2009 में और अंडर माना इनको के, और माना इनको कंपनी जो है वो हमारी सिंस 1989 से जो है वो हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स के अंदर जो है वो काम कर रही है। ऑलराइट। तो आइडियोलॉजी ये थी कि जी जो होम केयर हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स हैं उनको जो है वो हम घर घर जो है वो पहुँचाएं विद एक्यूरेसी, विद इकोनॉमिकल प्राइस एंड सम इनोवेशंस के साथ। बीइंग अ मेडिकल स्टूडेंट तो हम लोग को जो सिखाया जाता है तो वही मशीन पे सिखाया जाता है जिसको हम मेडिकल टर्म में कहते हैं स्पेंगोमैनोमीटर, लेकिन ऑब्वियसली वो सबको नहीं पता होता। लेकिन अब चीज़ें इतनी आसान हो गई है सर, डिजिटल मीटर ये लगाया कफ और ये आपकी रीडिंग आपके सामने। कितनी एक्यूरेट होती है वो रीडिंग? देखिए एक्यूरेट तो बहुत है, मगर जो स्पेगोनोमीटर जो मैनुअल वाला था प्रीवियस, जिस पे आज भी मेडिकल स्टूडेंट्स को प्रैक्टिस सारी उस पर करवाई जाती है, तो उसकी एक्यूरेसी जो है वो 100% होती है। लेकिन जब एक होम यूज़र जब इसको यूज़ करता है तो वो वेरिएशन जो है वो ज़्यादा कर देता है।
डिजिटल वाले के अंदर वेरिएशन सिर्फ उस सेंस में आती है जब आप इसके प्रोसीजर्स को फॉलो ना करें, अदरवाइज वो भी जो है वो बिल्कुल 100% एक्यूरेट होता है। Perfect. So thank you so much for your time and thank you so much for this lovely brand as well. Thank you. Alright जी, आज हमने आपको एक्सप्लोर कराई हेल्थ एजिया और हमने वो तमाम इनोवेशन, टेक्नोलॉजी, प्रोडक्ट्स को देखा और कोशिश की कि जितना हम एक्सपीरियंस कर सकें, आपको दिखा सकें, एक्सपोजर दे सकें। हुकूमत पाकिस्तान की जो कोशिश है, हमारे जो हेल्थ डिपार्टमेंट्स की कोशिश है कि पाकिस्तान में हेल्थ के सिस्टम को बेहतर से बेहतर बनाया जा सके, उसकी एक झलक आपने आज की एग्जीबिशन में अंदर नोटिस की ही होगी, मैंने भी की, बिकॉज बहुत सारी ऐसी चीज़ें, इनोवेशंस, टेक्नोलॉजी वक्त के साथ पाकिस्तान में आती जा रही हैं और इससे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि हमारी अपनी खुद की मैन्युफैक्चरिंग भी हो रही है, जो कि एक्सपोर्ट लेवल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। मेरी दुआ है कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ की जो कोशिशें हैं उससे पाकिस्तान का हेल्थ सेक्टर जो है वो और ब्लूम करे और अच्छा परफॉर्म करे और बहुत जल्द हम अपनी जो हमारी हेल्थ के शॉर्टकमिंग्स हैं उनको कवर कर ले इंशाल्लाह। सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड। अल्लाह हाफिज़।